बात करेंगे मौसम के हवाले से। चिन्योट में तेज हवाओं और बारिश के बायस घर की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 4 साला बच्ची जाँ बहक जबकि 2 खवातीन जख्मी हो गईं। रेस्क्यू एहलकारों ने जाए वकुआ पर पहुंचकर मलबे तले दबी 2 खवातीन को जख्मी हालत में निकाल लिया, जिन्हें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहां जख्मी खवातीन का इलाज मौलजा किया जा रहा है। बात करेंगे मौसम के हवाले से। चिन्योट में तेज हवाओं और बारिश के बायस घर की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 4 साला बच्ची जाँ बहक जबकि 2 खवातीन जख्मी हो गईं। रेस्क्यू एहलकारों ने जाए वकुआ पर पहुंचकर मलबे तले दबी 2 खवातीन को जख्मी हालत में निकाल लिया, जिन्हें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जहां जख्मी खवातीन का इलाज मौलजा किया जा रहा है।